हेलो फ्रेंड्स, वेलकम ओवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत खास है। आज हम करने जा रहे हैं F&D F3000X वर्सेस Logitech Z607 5.1 होम थिएटर के बीच में बैटल ग्राउंड। जैसा कि हमने इससे पहले आपको दोनों मॉडल की अनबॉक्सिंग वीडियो भी दे दी है। अगर आपने नहीं देखा होगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में दोनों मॉडल्स की अनबॉक्सिंग वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप देख लीजिएगा। क्योंकि आपको भी पता है हम साउंड टेस्ट वीडियो या बैटल ग्राउंड वीडियो में डिटेल पे स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात नहीं करते हैं, सो आप अनबॉक्सिंग वीडियो को देख लीजिएगा। एंड अगर आपको F&D वाला मॉडल परचेस करना होगा तो आप पीसी मीडिया से परचेस कर लीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में पीसी मीडिया का नंबर दे दूंगा। एंड अगर आपको Logitech Z607 को परचेस करना होगा तो मैं आपके लिए Amazon का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां पे से परचेस कर लीजिएगा। एंड हमने इससे पहले आपको Logitech Z607 यानी कि ये वाले मॉडल की F&D F3000X के साथ भी बैटल ग्राउंड वीडियो दे दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा होगा तो उसका भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पे से देख लीजिएगा। सो दोस्तों, वक्त ज्यादा ना गवाते हुए अपने बैटल ग्राउंड को स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स बिगिन। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं, हमने सेम फोन से दोनों सिस्टम को कनेक्ट करा है ताकि रिजल्ट बिल्कुल फेयर रहे। राउंड 1। ये जो हल्का हल्का सुरूर है, ये तेरी नजर का कसूर। हल्का हल्का सुरूर है, ये तेरी नजर का कसूर। ऐसा कर कमाल की तरह हो जाऊं, ओ कुछ ऐसा कर कमाल की तरह हो जाऊं, कुछ ऐसा कर कमाल की तरह हो जाऊं, ओ कुछ ऐसा कर कमाल की तरह हो जाऊं। ख्याली में भी तेरा ही ख्याल आए, ख्याली में भी तेरा ही ख्याल आए। राउंड 2। Round 3.
so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the shit they've been talking about. Lost in my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the shit they've been talking about. सो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको बैटल ग्राउंड बताएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। दोस्तों अगर आपका कोई डाउट रहता है तो आप मेरे से पूछ लीजिएगा, मैं इसका आंसर आपको कर दूंगा। अब जैसा कि आपको पता है यार, ये दोनों सिस्टम सेम प्राइस पॉइंट में आते हैं, मतलब बहुत ही कम डिफरेंस है दोनों की प्राइस में। एंड दोनों 80 वॉट्स RMS के साथ आते हैं, सो आउटपुट भी इन दोनों का सेम है। बट आप लोगों के मन में काफ़ी डाउट रहता होगा कि यार दोनों में से कौन सा परचेस करा जाए। सो आई थिंक अब आपको भी मतलब थोड़ा जजमेंट मिल गया होगा कि यार आपके लिए कौन सा बेस्ट है। एंड अब मैं अपना लाइव एक्सपीरियंस टू बी ऑनेस्ट आपके साथ शेयर कर देता हूँ। जैसा कि दोस्तों हमने इस पर 4 राउंड करे थे। एंड सबसे पहला राउंड हमने वोकल क्वालिटी टेस्ट का करा था। एंड वोकल क्वालिटी टेस्ट में हमारा F&D F3000X क्लियर विनर है, क्योंकि वोकल्स इसमें हमें काफ़ी क्रिस्प मिल जाती है एंड काफ़ी क्लियर मिल जाती है। अगर हम बात करें Logitech Z607 की, तो इस पर भी वोकल्स क्वालिटी बढ़िया है। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि दोस्तों इसमें हमें वोकल्स क्वालिटी बेकार मिलती है, बट अगर हम एक को सेलेक्ट करके विनर की बात करें तो उस पर हमारा F&D F3000X विनर है। अब दोस्तों बात करूं मैं सेकंड राउंड की, यानी कि इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी टेस्ट की। इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी टेस्ट में भी हमारा F&D F3000X हमें ज़्यादा बेटर लगा है, क्योंकि जो इंस्ट्रूमेंट्स क्वालिटी है, हमें हर एक इंस्ट्रूमेंट क्लियर सुनाई दे रहा था एंड काफ़ी क्रिस्प सुनाई दे रहा था। सो इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी टेस्ट में भी हमारा F&D F3000X क्लियर विनर है। अब दोस्तों बात करूं मैं थर्ड राउंड की, यानी कि लाउडनेस क्वालिटी टेस्ट की। लाउडनेस क्वालिटी टेस्ट में हमें दोनों सिस्टम का जो साउंड परफॉर्मेंस है वो बराबर का लगा। ऐसा नहीं था कि F&D F3000X में ज़्यादा बेटर लाउडनेस है या Logitech Z607 की ज़्यादा बेटर है। बट हाँ दोस्तों, एक चीज़ में मुझे डिफरेंस जरूर लगा। F&D F3000X का जो लाउडनेस है वो काफ़ी बेस एंड क्लियरिटी के साथ आता है। अगर हम बात करें Logitech Z607 की, लाउडनेस तो काफ़ी ज़्यादा है बट बेस क्वालिटी थोड़ी सी कम हो जाती है जब हम फुल वॉल्यूम पे रखते हैं। तो ये चीज़ में मुझे मतलब ड्रॉबैक लगा यहाँ पे। अगर आप केवल लाउडनेस देखते हैं तो लाउडनेस दोनों की बराबर की है, तो इसमें मैं एक को सेलेक्ट करके आपको नहीं बताऊंगा क्लियर। अब बात करूं दोस्तों मैं फाइनल राउंड की, यानी कि बेस क्वालिटी टेस्ट की, तो बेस क्वालिटी टेस्ट में भी हमारा F&D F3000X क्लियर विनर है, क्योंकि इस पर हमें काफ़ी पावरफुल बेस मिल जाता है। मतलब आपको जो बेस की धमक है वो काफ़ी अच्छे तरीके से फील होगी F&D F3000X में। अगर मैं बात करूं Logitech Z607 की, तो बेस दोस्तों इसमें मतलब यार डिसेंट से भी थोड़ा कम ही कहेंगे हम, उतना पावरफुल बेस हमें नहीं मिलता है। सो अगर आप बेस लवर हैं तो मेरे हिसाब से Logitech Z607 आपके लिए बेटर ऑप्शन नहीं है। तो दोस्तों यही था मेरा लाइव एक्सपीरियंस, जो कि मैंने टू बी ऑनेस्ट आपके साथ शेयर कर दिया है। एंड आपको पता भी लग गया होगा कि यार अब आपके लिए कौन सा बेस्ट है, वैल्यू फॉर मनी डील पे कौन सा सिस्टम है। सो आप अपने हिसाब से अब इन दोनों में से कोई भी एक सेलेक्ट करके परचेस कर लीजिएगा। सो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। अगर दोस्तों आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं करा है तो सोच कर रहे हैं यार, जल्दी से हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की ID का लिंक दे दूंगा। सो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।